युगों युगों में अलग अलग रूपों में इस तरह का भार धारण करके सज्जनों का उद्धार करने और दुर्जनों का संहार करने प्रकट होता हूं मैं ही निराकार और मैं ही साकार। मैं ही सृष्टिकर्ता और सृष्टि ही मैं ही शुरू और मैं ही जीव, सत और असत सब मैं में मैं ही, सब मुझसे, सबकी चेतना रूप में मैं ही। वेदों में सामवेद, रुद्रों में शंकर, देवों में इंद्र, यक्षों में कुबेर, वसुओं में अग्नि, मैं ही हूँ बात। जल अजर सब मेरा ही है विस्तार। पर्वतों में मैं हिमालय, नदियों में मैं गंगा, वृक्षों में पीपल मैं ही हूँ। यही नहीं ध्वनियों में ओंकार, यज्ञों में ज्योतिर्मय, देवर्षियों में नारद, मुनियों में गगनगुरु, गायों में कामधेनु, यम, वायु, अग्नि, वरुण ही नहीं, जीवन हूं मैं तथा मृत्यु भी। ऐसा कोई कण जहां मैं नहीं, तथा ऐसा कोई क्षण नहीं जब मैं नहीं। कभी मत्स्य रूप में तो कभी नरसिंह, कभी वामन, सब मेरे रूप में। मैं ही परशुराम, शस्त्रधारियों में राम,
मैं